फ्रेंड्स, वेलकम टू अपूर्वा's किचन एंड हैप्पी वुमेन्स डे टू ऑल ऑफ यू। आज हम बनाएंगे दाल मखनी। दाल मखनी के लिए मैंने ये हरा उड़द ले लिया है, इसे धो के रखा है। ये टमाटर जिसे हम बाद में प्यूरी बना लेंगे इसका। ये मैंने उड़द को कुकर में डाल दिया है। अब हम इसमें वाटर ऐड करेंगे। 1 कप दाल में हम 4 कप वाटर ऐड करेंगे। अब हम इसमें आधी ऐड कर देंगे नमक। अब इसमें हम कम से कम 8 से 10 सीटी लगाएंगे। पैन में मैंने बटर डाल दिया है। अब हम इसमें 1 चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। अब हम इसमें कसूरी मेथी ऐड करेंगे, थोड़ा सा जीरा, शाही जीरा। हम इसमें टमाटर प्यूरी ऐड करेंगे। शुगर, नमक ऐड करेंगे। हम इसमें लाल मिर्च डालेंगे। ये हमारा हो चुका है। अब हम इसमें दाल को ऐड करेंगे। ये देखिए दाल हमारी रेडी है। अब हम इसे पैन में ऐड कर देंगे। दाल हमारा रेडी है। अब हम इसमें क्रीम ऐड करेंगे। ये है अमूल फ्रेश क्रीम, ऐसे हम ऐड कर देंगे। आपके पास घर का मलाई हो दूध का, वो भी आप ऐड कर सकते हैं, जैसे कि मैं ये ऐड कर रही हूँ। इससे ज़्यादा अच्छा रहेगा, ये घर का हेल्दी रहेगा। ये मैंने क्रीम ऐड कर दिया है और ये रेडी है हमारा। इसे हम थोड़ी देर बॉईल कर लेंगे। ये हमारा रेडी है। हम इसमें 2 ग्रीन चिली ऐड कर देंगे फॉर गार्निशिंग एंड फॉर सम फ्लेवर। अब इसे हम सर्व कर लेंगे। और भी नई डिशेस के लिए सब्सक्राइब करें अपूर्वा's किचन। ये बहुत ही इजी रेसिपी है दाल मखनी। आप इसे ज़रूर ट्राई करें घर पे। चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक कमेंट ज़रूर करें। कीप सपोर्टिंग अपूर्वा's किचन।